अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल हैं? ठीक हो? आज तो जनाब दसने अपने शाख के बारे CD70 के शाख है पे जनाब ये इंदे निशान दे पे इन्ना को जरा ना इनकी साइड चेंज करने का तरीकाकार। तो ये शाख से लीक थी उनके बारे सना क्यों थी ये जी शाख है पे इनकी एक साइड दावे थी वेंदी है जिंदी वजह तो मोबाइल नहीं रुकता। शाख का जरा ना सी लीक थी रहंदी अगला शाख बाटम सारा भरी जाता। ये इनकी साइड ठीक है। तो ये जनाब जो शाख है पे एक साइड तो चूड़ी बना सकता जो मशीन ही बदा खड़ा है। तो इनकी दूजी साइड तू कट के गोटी बई साइड से पा रहे सो उन्होंने वाली चीज़ कट के जो कोल जरा दूजी साइड तो चूड़ी पा रहे साइड तो जी कहता पा इन साइड तो जी साइड इनकी दाग ही है पे ये शाख है ना ये जिमें चूड़ी बनती पे चूड़ी बन के नट लग सीधा ये जरा साइड है सामने निशान नजर आता पे ये साइड इनकी दाग थी चुकी है। हूँ अस को कल्टी करे एक साइड इनकी चेंज करे CD थी गई 1 to 5 थी गया। इन्हों के जानवर राट होना ज़्यादा बेहतर रहा है, सब तो बेस्ट रहा है कि जरा इन्हें अपना शाख तो साइड इन्हें चेंज करवा के लो। इन्हें एक साइड जी खराब है ये उत्तों आवे सी तो जी सही है उसी लग जगह पर आवे सी। मेन जो मसला आता है देसी राड़ ना पवा ये हूँ साइड कल्टी करके ना ये गोटी पा रहे सो साइड को झंड कर रहे सो उन साइड को कट के ये हूँ शाख सारी मुकम्मल तैयार थी चुकी है। इंशाअल्लाह अगली वीडियो इंशाअल्लाह ज़रूर मिलसूँ और तक अल्लाह हाफिज़।